स्वतःसाठी व इतरांसाठी लाचेची मागणी करून लास स्वीकारणाऱ्या मनपा सहाय्यक आयुक्त सचिन महालेला अटक मालेगाव दिनांक एकवीस जून रोजी मनपा येथील सहाय्यक आयुक्त सचिन सुरेंद्र महाले यांना ठेकेदार यांच्याकडून तेहतीस हजार रुपयाची लास स्वीकारताना लाच लुचपत प्रतिबंधक विभाग नाशिक यांच्याकडून अटक करण्यात आली आहे तक्रारदार यांच्याकडून आरोपी सचिन महाले यांनी स्वतःसाठी व इतरांसाठी बक्षीस म्हणून चार टक्के रक्कम पंचासमक्ष दिनांक तेरा जून रोजी मागणी करून स्वीकारण्याचे मान्य केले त्याप्रमाणे दिनांक एकवीस जून रोजी आरोपी यांनी पंचासमक्ष तक्रारदार यांच्याकडून तेहतीस हजार रुपये लाचेची रक्कम स्वीकारत असताना अटक करण्यात आली त्यांच्या विरुद्ध किल्ला पोलीस ठाणे येथे गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे इतरही मोठे मासे लागणार आहे मात्र त्यांना वाचवण्यासाठी दबाव येत असल्याची चर्चा आहे ही कारवाई प्रतिबंधक विभागाचे पोलीस अधीक्षक श्रीमती शर्मिला घारगे वालवालकर अप्पर पोलीस अधीक्षक माधव रेड्डी पोलीस उप अधीक्षक नरेंद्र पवार यांच्या मार्गदर्शनाखाली पोलीस निरीक्षक श्रीमती गायत्री जाधव पोलीस हवालदार संदीप वनवे पोलीस हवालदार ज्योती शार्दुल वाहन चालक पोलीस हवालदार परशुराम जाधव यांनी यशस्वी कारवाई केली तसेच कोणत्याही शासकीय अधिकारी व कर्मचारी किंवा त्यांच्या वतीने लाचेची मागणी करत असल्यास तात्काळ लाचलुचपत प्रतिबंधक विभाग नाशिक यांच्या येथील दूरध्वनी क्रमांक शून्य दोनों त्रेपन पंचीस अठहत्तर दोन से तीस टोल फ्री क्रमांक दहा चौसठ या वर्क करावाहान करने आरोप असलामेकुम मैं नदीमुद्दीन अजियुद्दीन नदीन फिडर वार्ड नंबर उन्नीस माजी नगर सेवक ये मेरा छोटा भाई है फहीमुद्दीन अजियुद्दीन ये और मेरा एक छोटा भाई और ये म्यूनिशिपल कारपोरेशन के अंदर हमारे अपने वार्ड के पूरे काम देखते हैं मेरे अपने वार्ड के अंदर कुछ दिनों से तकरीबन पांच छह साल से और जब से ये प्रशासक बैठा हंड्रेड परसेंट लापरवाही और जब भी अगर घर के लोग हमारे सोशल वर्कर या हम खुद जाते हैं महानगर पालिका में तो महानगर पालिका का अधिकारी अपने आप को सीएम समझ के बैठा है कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कोई काम की डिसिप्लिन नहीं है कोई तरतीब नहीं है आज से एक साल पहले हमने हमारे अपने वार्ड की लेडीज टॉयलेट की दीवार चारों तरफ से गिर गई ये लेडीज टॉयलेट की दीवार के लिए हमने म्यूनिस्पल कमिश्नर से बजट मांगा एक साल ऐसी म्युनिसिपल कमिश्नर हमको उसका कोई बजट देता नहीं उसके बाद हम कोई ठेकेदार से को जाके रिक्वेस्ट करते यार हमारे अपने वार्ड में इस चीज की तकलीफ है तुम काम कर दो तो ठेकेदार लोग बोलते हैं नगर सेवक साहब अगर हम आपके बोलने पे काम करते हैं तो म्युनिस्पल कारपोरेशन हमको तीन तीन चार चार साल बिल नहीं देती हमने उनको बहुत रिक्वेस्ट किया हमने उनको बताया कि जहाँ जहाँ से महानगर पालिका का आर्थिक फायदा होता वहाँ हम तुमको मदद करने के लिए तैयार है आप ठेकेदारों को बिल दो और हमारे अपने वार्ड के विकास करो लेकिन किसी भी तरीके से इनके सर के ऊपर जू नहीं रही थी इसलिए आज एक सचिन माले करके जिसकी हैसियत जिसकी पढ़ाई और जिसका जॉब एक कलर को है लेकिन उसको सर पर बिठा के रखे शाह का चार्ज दे के रखे जब भी कोई काम के लिए उसके पास जाते थे वो पैसे की डिमांड करता था इसके लिए हमने सचिन माले शाह का चार्ज है जिसकी औकात एक कलर को किये जिसकी औकात एक कमिश्नर के पीए किए लेकिन उसको एक शाह तो बनाए इसके लिए हमको ऐसा लगा कि आज ये अधिकारी को इसकी जगह बताना जरूरी हो गया तो हमने एंटी करप्शन की मदद से कानूनी तौर से उसके ऊपर एंटी करप्शन में जो उसने हमसे डिमांड किया था कि ये बजट डालने के दस तक और बिल निकालने के तीन चालीस हजार तैतीस हजार लूंगा तो हमने उसको आज एंटी करप्शन की मदद से तैतीस हजार रूपए दिया और उसको कानूनी तौर से उसकी जगह बता दिया हमारी मीडिया के माध्यम से एक ये गुजारिश है अदबन गुजारिश है कि, कि म्यूनिस्पल कमिश्नर के हर अधिकारी ने अपनी कान खोल के सुन ले अगर हमारा काम नहीं किया मेरे अपने शहर का वार्ड का काम नहीं किया तो इसी तरीके से उनकी जगह हम बताएंगे